जी, मैंने अपना बहुत क्रॉनिक खांसी था। एम्स इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स पटना से लेकर दिल्ली तक कोई नहीं ठीक कर पाता था। मैं इतनी देर बोल भी नहीं पाती थी। और मुझे कविताएं पाठ करने का बहुत शौक है, कहीं भी जाऊं कहीं पे। जी जी। तो फिर मुझे इतनी खांसी सुरसुरी सी उठती थी। फिर ये तो कोरोना हुआ, मेरे घर में नाती हुआ, बाहर मैं जाती नहीं थी, फ्रस्ट्रेशन लगता था, तो सुबह इंडिया टीवी लगा लेती थी। प्रेरणा स्रोत तो स्वामी जी शुरू से ही है। इन्होंने पूरे हिंदुस्तान में गांव गांव तक योग पहुंचाया है, लोग हेल्थ के प्रति जागरूक, मैं उसको देखने लगी। फिर मैंने वो जो गिलोय, मुलेठी, गोल मिर्च, दालचीनी, इन सब चीजों का काढ़ा बनाया बनाया और तुलसी के पत्ते डाल के, तो धीरे धीरे मैंने देखा कि अचानक मेरी खांसी जादू की तरह गायब हो गई। ये तो आश्चर्यजनक है। कितने साल की थी? 40 साल डॉक्टर साहब, स्वामी जी मैं 62 साल की हो गई हूँ। जी जी। 40 साल 35 साल पुरानी खांसी मेरी मदर को भी थी, वो तो बेचारी स्वर्गवास हो गई। वो एमपी भी थी हमारे बिहार से, 25 साल में बनी थी 1952 में। बहुत ईमानदार लोग थे, स्वतंत्रता सेनानी की बेटी और पोती हूँ। तो आप जैसे लोगों से ही हमें प्रेरणा मिलती है। मैं रोज शेयर करती हूँ इंडिया टीवी, सारी अपनी कॉलोनी का व्हाट्सएप ग्रुप है। ये एक सोने की चिड़िया करके मैंने बनाया हुआ है, जिसमें कि सनातन धर्म और आपका हर दिन जैसे शुरू होता है मैं उसको शेयर कर देती हूँ, प्रेरणा, ताकि लोगों को मिले और मैं बतलाती हूँ। जी खांसी नहीं है, थोड़ा मेरे घुटने वगैरह में दर्द है एज के साथ। हाँ मैं कल से कर रही हूँ। तो हाँ जी जी जी। वो कंचन आई है साथ में, जैसे जहाँ चाह वहां रहा। हमारी फ्रेंड्स आ रही थी रांची से, रिश्तेदारी भी मेरी वहां पर है, तो हम लोग सब मिल के आए हैं। स्वामी जी के पास हर साल आएंगे और सबको बतलाएंगे कि दवाइयां छोड़ो और अपने सनातन धर्म और आयुर्वेद के साथ रहो।